Hello dear students, I welcome you to today's class. As you all know, we have completed chapter 4, agriculture in geography. Okay, so in the last class I had discussed with you about starting a new chapter. So I was planning, I was thinking ki history mein we have completed the syllabus for your boards. Got it? Boards ka syllabus khatam ho gaya history mein. We have to do three chapters and we have done all those three chapters. Nationalism in Europe, Nationalism in India and Age of Industrialization. When we have completed three chapters in history and along with that we have completed the syllabus for board, so I was thinking that geography we have completed. Actually, we have completed three chapters, geography, but then the second chapter has been excluded by the board. The latest syllabus that has come, in that latest syllabus, we have seen ki one chapter, the forest and wildlife that we have done, it has been excluded from the board syllabus. So, what we needed to do is we have to start a new chapter. So, we started the chapter agriculture. A lot of time we have taken in completing the chapter agriculture. So, with the completion of that chapter, what we have done is that we have completed two chapters in geography. Abhi two chapters are left. Geography mein abhi two chapters are left. Then two chapters are left in political science. Political science mein actually two chapters are not left. Kafi sare chapters the. Jisme se ki the first chapter and the second chapter that we have done. Power sharing humne kar liya. I am talking of political science. Theek hai? ये पॉलिटिकल साइंस की बात कर रही हूं मैं. पॉलिटिकल साइंस में वी हैव कंप्लीटेड टू चैप्टर्स, पावर शेयरिंग एंड फेडरलिज्म. विद द कंप्लीशन ऑफ दीज टू चैप्टर्स व्हाट वी हैव डन इज दैट नाउ थर्ड चैप्टर हम लोगों को करना था, बट वी हैव नॉट डन दैट थर्ड चैप्टर. अब हम लोगों को वो थर्ड चैप्टर नहीं करना है. थर्ड चैप्टर, फोर्थ चैप्टर एंड देन फिफ्थ चैप्टर. फिफ्थ चैप्टर पॉपुलर स्ट्रगल्स एंड मूवमेंट यू हैव टू डू एज you have to make a file on that. Got it? You have to make a project work, popular struggles and movement. I know you all have made it. Already we have done this chapter, chapter 5. So, as per the syllabus, your chapter 6 was to be started. And chapter 6 hum karenge, I mean boards. Abhi mere ko the major concern that is there is, what I sincerely felt that where I should be concentrating on is the chapters in the that would be coming in the boards. So when the board chapters we are concentrating on, the next chapter that we have to do, we have to see that we have to be completing this chapter is chapter 6. Chapter 6 is political parties. Political science ka chapter 6 is political parties. Okay. So we have talked a lot about democracy. We have talked about electing the representatives. We have talked about elections. We have talked about constitution. Lekin, in sari cheezo mein, with all that points and all the topics that we have talked about, jitni bhi cheezo ke baare mein humne baat ki, usme the major point that we were missing. Missing nahi, main ye nahi kahungi missing. But the people who play a major role in this, in sari cheezon mein, jo sabse zyada jinka contribution hota hai, they are the political parties. Got it? So we will be talking about the political parties. Hum political parties ke baare mein baat karenge in this chapter. Lot of points we will be discussing, lot of questions we will be discussing that are important from the board angle. So every chapter when we do, a lot of points are there where I say that this is important from the board point of view. So here also some points that are important from the board point of view I will be pointing it out. ठीक है, वो सारा मैं आपको बताऊंगी. एंड प्लीज यू ऑल हैव टू टेक केयर ऑफ दैट कि आप उसको आप ठीक से करिए. जो जो पॉइंट्स, बिकॉज व्हाट हैपेंस इज कि एज पर दी बोर्ड पेपर्स इन द प्रीवियस इयर्स, पहले के टाइम में जितने भी बोर्ड के पेपर्स हुए हैं और द क्वेश्चंस दैट हैव बीन आस्क्ड इन द बोर्ड, अकॉर्डिंगली वी विल बी प्लानिंग आवर लेसन्स. अपने लेसन्स हमको उसी हिसाब से प्लान करना है. गॉट इट?
सो वी विल बी सीइंग दैट हाउ वी आर प्रोग्रेसिंग इन दिस. इसमें हमने अभी तक पॉलिटिकल पार्टीज के बारे में, इन योर प्रीवियस क्लासेस, आई मीन आई एम टॉकिंग अबाउट क्लासेस 6, 7, 8 एंड 9, व्हाट यू हैव स्टडीड इन पॉल साइंस, पॉलिटिकल साइंस, व्हाट यू हैव स्टडीड अबाउट द पॉलिटिकल पार्टीज इज हाउ, व्हाट इज द रोल प्लेड बाय पॉलिटिकल पार्टीज इन द राइज ऑफ डेमोक्रेसी. यू नो वी आर इन अ डेमोक्रेटिक सिस्टम, वी स्टे इन अ डेमोक्रेटिक सिस्टम, वी आर अ पार्ट ऑफ डेमोक्रेसी. डेमोक्रेसी क्या है? डेमोक्रेसी इज अ गवर्नमेंट दैट इज टू द पीपल, फॉर द पीपल एंड बाय द पीपल. तो हु आर दिस पीपल? ये पीपल कौन है? ऑफकोर्स हम और आप हैं, हम और आप हैं, लेकिन हम और आप तो जाके पार्लियामेंट में बैठते नहीं हैं. वी डोंट गो एंड सिट इन द पार्लियामेंट. ओके, वी टॉक अबाउट कॉन्स्टिट्यूटिंग अ गवर्नमेंट, मेकिंग अ पार्टी, फॉर्मिंग अ कॉन्स्टिट्यूशन, लुकिंग आफ्टर द अमेंडमेंट, सारी चीजें हम करते हैं. लेकिन क्या सच में हम करते हैं? नो. कुछ लोग हैं जिनको कि हम इलेक्ट करते हैं, मैं सेलेक्ट नहीं कहूंगी, आई वॉन्ट बी यूजिंग द वर्ड सेलेक्ट, बिकॉज वी इलेक्ट दीज पीपल. गॉट इट? इलेक्शंस होता है एंड इन दोज इलेक्शंस वी गो एंड वी कास्ट आवर वैल्यूएबल वोट्स. हम अपने वोट्स देते हैं, उन वोट्स के बाद द पीपल हु कम इन पावर, जो लोगों को हम इलेक्ट करते हैं, those people come in power and then these people form, these people belong to some political parties and accordingly they play their roles, apne wo kaam karte hain as per our requirements, jaisa humko chahiye, jis tarah ka hum sochte hain us tarah ka wo kaam karte hain. aur ye prove karte hain, they prove this thing that they are working for us. अगर हमने उनको चुना है तो दे हैव गॉट सम ड्यूटी टू परफॉर्म टूवर्ड्स अस. अस मीन्स हमने उनको इलेक्ट किया है ना, वी आर द पीपल हु हैव इलेक्टेड देम. सो इट्स देयर रिस्पॉन्सिबिलिटी, इट्स देयर ड्यूटी टू लुक आफ्टर आवर रिक्वायरमेंट्स एंड फुलफिल आवर रिक्वायरमेंट्स. गॉट इट? तो हमने पॉलिटिकल पार्टीज का रोल देखा है इन द राइज ऑफ डेमोक्रेसी में. कॉन्स्टिट्यूशनल डिजाइन, जो कॉन्स्टिट्यूशन बना हुआ है, यू रिमेंबर द कॉन्स्टिट्यूशन व्हेन इट वाज मेड, देयर वाज वन, देयर वर द पीपल हु हैव हु वर सिटिंग इन द सिटिंग इन द पार्लियामेंट एंड दिस द कमिटी व्हिच वाज देयर, दे हैव मेड दिस कॉन्स्टिट्यूशन व्हिच वाज हेडेड बाय डॉक्टर बी आर अम्बेडकर. And then Dr. Rajendra Prasad was there. Many of the leaders who were there. Lekin us samay kya tha? When this, the people who have made the constitution, they were not elected by the universal adult franchise. Elections huye the. There were the elections. But limited people have got the right to vote. Bahut kam logon ne voting ki thi. Got it? तो कॉन्स्टिट्यूशन बना, कॉन्स्टिट्यूशन डिजाइन वॉज मेड इन द इलेक्टोरल पॉलिटिक्स. जितना भी इलेक्शंस हो रहे हैं, ऑल द पॉलिटिकल गेम्स दैट आर देयर, ऑल द पॉलिटिकल फंक्शंस दैट आर टू बी परफॉर्म्ड, दीज पीपल हु आर इलेक्टेड बाय अस, जिनको हम इलेक्ट करते हैं, जिनको हम सेलेक्ट करते हैं, दे आर द वंस हु गो एंड सिट इन द पार्लियामेंट एंड फाइट फॉर आवर कॉज, हमारे लिए, हमारे राइट्स के लिए, हमारे लिए वो अपना कर्तव्य निभाते हैं. ठीक है? दे परफॉर्म देयर ड्यूटीज फॉर आवर सेक, फॉर आवर बेनिफिट. गॉट इट? तो वर्किंग ऑफ द गवर्नमेंट इज देयर, मेकिंग ऑफ द गवर्नमेंट इज देयर, मेकिंग ऑफ द गवर्नमेंट एंड वर्किंग ऑफ द गवर्नमेंट, ये दो का मेजर, दीज आर द टू फंक्शंस दैट आर परफॉर्म्ड बाय द पॉलिटिकल पार्टीज. क्या क्या है? मेकिंग ऑफ द गवर्नमेंट एंड वर्किंग ऑफ द गवर्नमेंट. गॉट इट? तो अभी इस चैप्टर में वॉट वी आर गोइंग टू डू इन दिस चैप्टर इज कि वी हैव टू सी दैट द पॉलिटिकल पार्टीज आर वर्किंग इन द फेडरल सिस्टम. गॉट इट? द फेडरल स्ट्रक्चर दैट इज देयर, द फेडरलिज्म दैट इज देयर, उसमें पॉलिटिकल पार्टीज का क्या रोल है, इस चीज को हम अच्छे से एसेस करेंगे, इस चीज को हम समझने की कोशिश करेंगे.
गॉट इट। एक तो हम ये करेंगे, दूसरा ओके स्टूडेंट्स, सो पॉलिटिकल पार्टीज एज यू ऑल नो नेचर, वी हैव टू अंडरस्टैंड द नेचर एंड द वर्क ऑफ पॉलिटिकल पार्टीज, गॉट इट। स्पेशली सबसे पहले वी हैव टू अंडरस्टैंड टू क्वेश्चंस दैट वी नीड टू अंडरस्टैंड रिगार्डिंग द पॉलिटिकल पार्टीज। दैट पहला तो ये है कि डू वी रियली नीड पॉलिटिकल पार्टीज, क्या हमको पॉलिटिकल पार्टीज की जरूरत है। ओके, फर्स्ट वी नीड टू अंडरस्टैंड दैट। देन इन मेनी कंट्रीज देयर आर डिफरेंट पार्टीज विच आर मतलब मेनी काइंड ऑफ पार्टीज आर देयर विच आर रूलिंग और विच आर फॉलोइंग विच आर फॉर्मिंग द गवर्नमेंट। तो अभी वी हैव टू अंडरस्टैंड कि पॉलिटिकल पार्टीज दैट आर देयर, पॉलिटिकल पार्टीज दैट वी नीड, इज इट गुड कि ओनली सिंगल पॉलिटिकल पार्टी इज देयर, और इज इट गुड दैट वी हैव गॉट अ पॉलिटिकल पार्टी इन अ ड्यूअल फॉर्म। ओके, बहुत सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज होती हैं पॉलिटिकल पार्टीज के पास, तो वी हैव टू अंडरस्टैंड दैट द पॉलिटिकल पार्टीज दैट आर देयर, इफ अ सिंगल पॉलिटिकल पार्टी इज रूलिंग द कंट्री दैट इज गुड फॉर अस, और दो तीन पार्टी मिलके जब गवर्नमेंट फॉर्म कर रही है विच इज कॉल्ड एज कोएलिशन गवर्नमेंट, कोएलिशन पार्टी, कोएलिशन व्हेन टू थ्री पार्टीज कम टुगेदर, दैट काइंड ऑफ अ पार्टी इज गुड। तो हाउ मेनी पार्टीज वी नीड आर गुड फॉर डेमोक्रेसी। इसमें क्या है, वी इंट्रोड्यूस द नेशनल एंड इस चैप्टर में जो हम पढ़ेंगे what we will be talking about is the national and the regional political parties, got it। pehla to national political parties, what is the role of the national political parties, pure country ke liye unko decision lena hai, puri country ke liye unko kaam karna hai, to ye national parties kis tarah se kaam karti hain, what are the good decisions that the national parties will be taking for the country, and then the parties which are there in the state at a regional level, तो वो regional level पे क्या काम करेंगे। okay, दो चीजें हमको समझनी है, वो will be understanding national parties and regional parties, their role we will be understanding, we will be seeing that political parties क्या ऐसा करें जिससे कि हमको फायदा हो। Because what happens is, if we have elected them, if we have selected them, we have to see that they are doing their duties properly for us. Us means हमारे लिए, common लोगों के लिए, common लोगों के लिए वो अपनी duty सही ढंग से कर रहे हैं। सबसे पहला हमारा मतलब यही होना चाहिए। We have to understand this. Political parties में जो चीजें गलत हैं, whatever is wrong in a political party, उसको सही करने के लिए हम क्या कर सकते हैं? What can be done to correct a political party, to correct the working of the political party, got it? So the first thing that we need to understand, abhi try to understand ki aapko ye manna padega ki parties are partial. Partial means dekho kisi khas religion ki party hai, suppose a party belongs to certain religious group, it will favor the religious group which it belongs to. Koi bhi religious group, I am not naming any group, got it, I am not naming any group. And then partisanship is there. Partisanship is that you are belonging, you have the sense of belongingness towards your party. Jis bhi party ko aap belong karte hain, us party ki policies ko follow karte hain, got it. And sometimes parties mein for your own benefit, for what do the leaders do for their own benefit, अपने फायदे के लिए वो कितनी बार parties change भी कर लेते हैं, they change the parties. तो parties क्या करती हैं, they just sometimes people think, ऐसा माना जाता है, people think that the political parties, they divide the people. Divide on what basis? This division is on the basis of caste, on the basis of religion,
धर्म के नाम पे, कास्ट के नाम पे क्या पॉलिटिकल पार्टीज डिवाइड कर रही हैं? तो दैट इज देयर रियल फंक्शन. उनका असली काम क्या है? यही उनका असली काम है. तो वन ऑफ द मोस्ट, सबसे पहले समझो कि वन ऑफ द मोस्ट विजिबल इंस्टीट्यूशन इन अ डेमोक्रेसी, पॉलिटिकल पार्टी इज अ कंप्लीट इंस्टीट्यूशन. दे आर द वंस हु आर रनिंग द स्टेट, रनिंग द सिटी, रनिंग द कंट्री. वेरी इंपॉर्टेंट रोल इज प्लेड बाय द पॉलिटिकल पार्टीज. पॉलिटिकल पार्टीज नहीं होंगे तो शायद हम अपना, हमारा काम भी नहीं हो पाएगा. द वर्क ऑफ द कंट्री, देश का जो काम है वो स्मूथली नहीं चल पाएगा. एंड दैट्स ट्रू इफ द पॉलिटिकल पार्टीज आर नॉट देयर, देन द कंट्रीज वर्क विल नॉट हैपन स्मूथली. वी नीड टू अंडरस्टैंड दैट. ओके, तो अभी व्हेन वी गो टू द रिमोट पार्ट्स ऑफ द कंट्री, बहुत दूर जब इंटीरियर में जाते हैं, रिमोट बड़ी दूर दूर कंट्री में, जैसे वी गेट इनसाइड द कंट्री, तो वी कम अक्रॉस लेस एजुकेटेड सिटीजन. थोड़ा कम पढ़े लिखे जो लोग हैं ना, उनसे हम मिलते हैं. ऐसे तो वी नो दैट ऑल आर वेरी वेरी लर्नेड पीपल, वेरी एजुकेटेड ग्रुप्स आर देयर. बट देन व्हेन वी गो इन द इंटीरियर्स ऑफ द कंट्री, बिल्कुल अंदर अंदर की जगहों में जाते हैं, वी कम टू मीट अक्रॉस लेस एजुकेटेड पीपल, बहुत ज्यादा जिनको नॉलेज नहीं है. ओके, ऐसे भी लोग हैं, देयर माइट बी पीपल हु डोंट नो अबाउट कॉन्स्टिट्यूशन और हु डोंट नो अबाउट द गवर्नमेंट, गवर्नमेंट क्या होता है, कॉन्स्टिट्यूशन क्या होता है. मेनी ऑफ द ग्रुप्स विच आर स्टेइंग और विच आर लिविंग इन द इंटीरियर पार्ट्स ऑफ इंडिया, दे डोंट नो अबाउट दैट. गॉट इट? और ये सब कैसे पता चलता है? हाउ डू वी कम टू नो अबाउट आवर कॉन्स्टिट्यूशन, अबाउट द गवर्नमेंट, अबाउट इट्स वर्किंग? इट इज बिकॉज ऑफ द लिटरेसी. पढ़ते लिखते हैं जब बच्चे स्कूल जाते हैं. गॉट इट? वेन द चिल्ड्रन गो टू द स्कूल और सम लोकल एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन, देन दे कम टू नो अबाउट द फंक्शनिंग ऑफ द गवर्नमेंट एंड द वर्किंग ऑफ द गवर्नमेंट. गॉट इट? लेकिन ऐसा भी है दैट दे डोंट नो अबाउट कॉन्स्टिट्यूशन, दे डोंट नो अबाउट गवर्नमेंट, बट दे नो अबाउट द पोलिटिकल पार्टीज. पोलिटिकल पार्टीज हैव गॉट देयर रिप्रेजेंटेटिव इन द विलेजेस ऑल्सो. हाँ, पोलिटिकल पार्टीज के बारे में, दे डोंट नो अबाउट गवर्नमेंट, दे डोंट नो अबाउट कंट्री, दे डोंट नो अबाउट कॉन्स्टिट्यूशन, बट दे आर वेरी वेल अवेयर ऑफ द पोलिटिकल पार्टीज. ओ हो, ये पोलिटिकल पार्टी है, इसका सिंबल ये है, द सिंबल इज हैंड, द सिंबल इज साइकिल, हम तो इसी को वोट देंगे. दैट काइंड ऑफ एन एटीट्यूड इज ऑल्सो देयर. इलिटरेट है, किसी चीज के बारे में नहीं पता है, बट दे डू नो अबाउट द पोलिटिकल पार्टीज. गॉट इट? तो दिस, ये जो देयर नॉलेज अबाउट द पोलिटिकल पार्टी दैट इज देयर, मीन्स दे आर नोइंग अबाउट द पोलिटिकल पार्टी, देयर नॉलेज अबाउट द पोलिटिकल पार्टी, इट इज नॉट बिकॉज दे आर एजुकेटेड और दे आर अवेयर. It is because the political parties have reached to the interior parts of India. जगह जगह जाके उन्होंने अपने ideas को spread किया है, the political parties. Got it? तो some people are there who are very supportive to certain parties. कुछ लोग हैं जो कि कुछ political parties को blindly support करते हैं कि नहीं, जो ये party कह रही है, वॉट एवर द पार्टी इज सेइंग वी विल बी डूइंग दैट ओनली. दैट काइंड ऑफ फॉलोअर्स आर ऑल्सो देयर हु ब्लाइंडली फॉलो द प्रिंसिपल्स ऑफ एनी पोलिटिकल पार्टी. ओके, लेकिन सम पीपल आर वेरी क्रिटिकल ऑफ पोलिटिकल पार्टी कि हमारी पार्टी ने तो बहुत अच्छा काम किया, उनकी पार्टी को देखो, द अदर ग्रुप, रिलीजियस ग्रुप दैट इज देयर और द अदर कास्ट ग्रुप दैट इज देयर, दे आर नॉट डूइंग देयर वर्क प्रॉपरली. उस तरह की पोलिटिकल पार्टी को तो कंट्री से निकाल दे, हटा देना चाहिए, ऐसे लोगों को तो वोट ही नहीं देना चाहिए. क्रिटिकल पीपल आर वेरी, आई मीन दे क्रिटिसाइज कि इनको, इन्होंने गवर्नमेंट तो बना लिया, दे हैव मेड देयर गवर्नमेंट, बट दे हैव नॉट डन एनीथिंग फ्रूटफुल, कुछ भी अच्छा नहीं किया है. ओके, तो एवरीबडी हैज देयर व्यू पॉइंट्स फॉर द पॉलिटिकल पार्टीज. अलग अलग लोगों का अलग अलग पॉलिटिकल पार्टीज को सपोर्ट रहता है. ओके, एंड व्हेन समथिंग गोज रॉन्ग, कहीं भी कुछ भी गलत हो जाता है और सम मिस हैपनिंग इज देयर, सब कितनी बार क्या होता है, नेचुरल कैलामिटी कम्स,
बाढ़ आ गई, अर्थक्वेक आ गया, दे ब्लेम द पॉलिटिकल पार्टीज। यस, इट इज नॉट पॉलिटिकल, दे आर नॉट ब्लेमिंग, मीन्स कोई भी राहत सामग्री नहीं पहुंच रही है, वी आर नॉट गेटिंग द हेल्प, वेन एवर वी नीड सम हेल्प देन द पॉलिटिकल पार्टी, द पीपल डिसअपीयर, ये पार्टी के लोग तो आते ही नहीं है मदद करने के लिए, दैट काइंड ऑफ एन एटीट्यूड। सो व्हाट एवर इज रॉन्ग विथ आवर डेमोक्रेसी एंड आवर पॉलिटिकल लाइफ, हमारे डेमोक्रेटिक सिस्टम में, और फॉर आवर सम पर्सनल प्रॉब्लम्स, पीपल टेंड टू ब्लेम द पॉलिटिकल पार्टीज। इट इज नॉट इजी टू बी अ मेंबर ऑफ अ पॉलिटिकल पार्टी, लॉट ऑफ चैलेंजेस आर देयर टू बी अ मेंबर ऑफ अ पॉलिटिकल पार्टी, गॉट इट? तो दैट इज वॉट आई वॉन्टेड टू एक्सप्लेन, दैट इज वॉट आई वॉन्टेड टू मेक इट वेरी क्लियर, दैट पॉलिटिकल पार्टीज, इट्स नॉट दैट इट इज ऑलवेज प्रिविलेज टू बी अ पार्ट इन अ पॉलिटिकल पार्टी, बट अ लॉट ऑफ रेस्पॉन्सिबिलिटीज कम अलॉन्ग विथ पावर। इफ एनी पॉलिटिकल पार्टी इज रूलिंग, लाइक आज क्या है, अभी यूपी में विच पॉलिटिकल पार्टी हैज फॉर्म द गवर्नमेंट, इट्स बीजेपी। तो अभी कोरोना एरा इज देयर, आई एम जस्ट साइटिंग एन एग्जाम्पल माई डियर चिल्ड्रेन, द पार्टी हैज गॉट एक्स्ट्रा रेस्पॉन्सिबिलिटीज टू लुक आफ्टर द पीपल। लोग एक के बाद एक कोरोना होता जा रहा है एंड मरते जा रहे हैं, तो एट दिस टाइम टेकिंग द प्रिवेंटिव मेजर्स, सम ऑफ द लीडर्स आर वेरी मच अप्रिशिएटेड, कुछ लीडर्स, आई एम नॉट नेमिंग एनी वन, बट देन इन सम ऑफ द स्टेट्स, सम ऑफ द प्लेसेस, द लीडर्स आर अप्रिशिएटेड फॉर द एफर्ट्स, फॉर देयर कॉन्ट्रीब्यूशन इन दिस क्रिटिकल एरा, कि बहुत अच्छा काम किया है, रियल लीडर आते थे, हमसे पूछते थे, हमसे बात करने की कोशिश करते थे, दे हैव ट्राई टू हेल्प अस इन ऑल द वे दे कैन, तो दैट काइंड ऑफ एन अप्रिसिएशन इज ऑल्सो गिवेन टू द पीपल और टू द मेंबर्स ऑफ द पार्टीज विच आर फंक्शनिंग इफेक्टिवली, जो अच्छे से काम कर रहे हैं उनको अप्रिसिएशन भी मिलता है। ओके, तो पार्टीज आर क्रिटिक, द पीपल क्रिटिसाइज द पार्टी, समटाइम्स द पार्टीज आर आइडेंटिफाइड, उनको कहा जा, मतलब कि इट इज सीन, ओ हो दिस पॉलिटिकल पार्टी हैज मेड रिलीजियस ग्रुप्स, हिंदुओं को अलग कर दिया है, मुस्लिम्स को अलग कर दिया है, ये पॉलिटिकल पार्टी इज नॉट गुड, विच इज द पार्टीज विच स्प्रेड देयर आइडियाज और प्रपोज देयर आइडियाज बाय क्रिएटिंग डिविजन इन द सोसाइटी। सोसाइटी में जब लोगों को डिवाइड कर रहे हैं धर्म के नाम पे, इन द नेम ऑफ रिलीजन, तो सच पॉलिटिकल पार्टीज आर नॉट अप्रिशिएटेड, गॉट इट? तो मेनी थिंग्स आर देयर, अप्रिसिएशन इज देयर, नॉट अप्रिसिएशन, हर एक चीज को एक्सेप्ट करते हुए काम तो करना है। द पॉलिटिकल पार्टीज नीड टू वर्क, दे कैन नॉट स्टॉप देयर वर्क, गॉट इट? तो वी नीड टू आस्क, इट इज नेचुरल टू आस्क, सम क्वेश्चंस कम टू आर माइंड, डू वी रियली नीड द पॉलिटिकल पार्टीज, क्या सच में हमको पॉलिटिकल पार्टीज की जरूरत है? ओके, वी नीड टू अंडरस्टैंड दिस क्वेश्चन, वी नीड टू आस्क दिस क्वेश्चन टू अस, एंड बिकॉज 100 years अगो, 100 साल पहले, आज से 100 साल पहले, 100 years अगो मीन्स 1920s के आसपास, 20s 30s के आसपास, मेनी कंट्रीज वेयर देयर दैट डिड नॉट हैड एनी पॉलिटिकल पार्टी, फिर क्या था वहां पे, देयर वॉज अ किंग्स रूल, देयर वर द किंग्स रूल वाज देयर, डेमोक्रेटिक सिस्टम ऑफकोर्स पीपल वेयर टॉकिंग, बट सिंगल पार्टी रूल वॉज देयर, मेनी पार्टीज वेयर आई मीन सो मेनी पार्टीज वेयर नॉट अ पार्ट इन द कंट्री, एक ही पार्टी जो पावर में आती थी, दे डिड नॉट अलाउ एनी अदर पार्टी टू कम टू पावर, तो दैट काइंड ऑफ एन एनवायरमेंट एग्जिस्टेड। ओके, एंड ग्रेजुअली एंड स्लोली वॉट हैपेंड दैट देयर आर फ्यू विच डू नॉट हैव पार्टीज, वेरी लेस पीपल आर देयर, वेरी लेस पार्टीज, वेरी लेस कंट्रीज आर देयर वहां पे जहां पे की पोलिटिकल पार्टीज नहीं है। मोस्ट ऑफ द कंट्रीज इन द वर्ल्ड आर हैविंग पोलिटिकल पार्टीज, ऑल द कंट्रीज ऑफ द वर्ल्ड विच हैव फॉर्म्ड अ डेमोक्रेटिक सिस्टम और अ डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट, दे हैव अ पोलिटिकल पार्टी। तो द पोलिटिकल पार्टीज, हाउ डिड दे बिकम सो ओमनी प्रेजेंट? ओमनी प्रेजेंट मीन्स एवरीवेयर,
Omnipresent means a party which is present everywhere. ठीक है, इन डेमोक्रेसीज ऑल ओवर द वर्ल्ड हाउ कम इट हैज हैपेंड दैट द पॉलिटिकल पार्टीज कैन बी सीन एट ईच एंड एवरी प्लेस इन द वर्ल्ड, पूरी दुनिया में नजर आती है पॉलिटिकल पार्टीज. नो डेमोक्रेसी कैन एग्जिस्ट विदाउट अ पॉलिटिकल पार्टी. ट्राई टू अंडरस्टैंड ऐसा क्या है, हाउ इट हैपन्स एंड वाई डज इट हैपन दैट पॉलिटिकल पार्टीज नीड्स टू बी देयर इन एनी कंट्री. किसी भी कंट्री में हमको पॉलिटिकल पार्टीज की जरूरत महसूस होती ही है ऑल ओवर द वर्ल्ड. तो पहले वी हैव टू आंसर व्हाट पॉलिटिकल पार्टीज आर, क्या है, व्हाट इज द मीनिंग ऑफ द पॉलिटिकल पार्टी एंड व्हाई डू वी नीड देम. पहले तो वी हैव टू अंडरस्टैंड व्हाट एक्चुअली इज अ पॉलिटिकल पार्टी एंड देन वी हैव टू अंडरस्टैंड डू वी रियली नीड द पॉलिटिकल पार्टीज, व्हाई डू वी नीड देम. तो पॉलिटिकल पार्टी क्या है कि ग्रुप ऑफ पीपल, ओके, अ ग्रुप ऑफ पीपल इज देयर हु कम टूगेदर, दे कॉन्टेस्ट द इलेक्शंस एंड दे होल्ड पावर इन द गवर्नमेंट. गवर्नमेंट में दे होल्ड पावर, पावर व्हेन द गवर्नमेंट इज फॉर्म्ड एंड पावर व्हेन द गवर्नमेंट इज नॉट फॉर्म्ड. बीजेपी हैज फॉर्म्ड द गवर्नमेंट सो इट इज इन पावर. पावर में है तो जितने भी पॉलिटिकल उस पार्टी के मेंबर्स हैं दे ऑल हैव गॉट दैट पावर, उन सारे मेंबर्स को वो पावर मिला है. लेकिन कांग्रेस इज नॉट देयर इन पावर, इट इज इन द ऑपोजिशन. लेकिन क्या उनका पावर कम हो जाता है? यस ऑफ कोर्स, द पॉलिटिकल पार्टी विच इज रूलिंग जो पावर में आ जाती है भाई उनके पास तो बहुत सारा पावर आता ही है. दे हैव द पावर दैट इज फॉर देयर, ओके. On the other hand side, the people who have to contest the elections and hold the power in the government, उनके पास थोड़ा ज्यादा power आता है. Those who have lost, देखो जो हार गया उसका power तो थोड़ा कम हो ही जाएगा by all means. तो साथ में रहते हैं all these party people stay together. They have got what happens is कि इनका जो policies होता है इट इज यूनिवर्सल, सारे लोग उस पॉलिसी और उस प्रोग्राम को फॉलो करते हैं. वॉट एवर इज द प्रिंसिपल ऑफ द पार्टी, पार्टी का जो उसूल होता है या पार्टी के जो पॉइंट्स होते हैं दैट इज फॉलोड बाय ईच एंड एवरी मेंबर इन द पार्टी. गॉट इट? तो दे वॉन्ट टू प्रमोट कलेक्टिव गुड, सबका भला होना चाहिए, इस तरह का एटीट्यूड लेके पार्टीज वर्क. एंड देयर कैन बी डिफरेंट व्यूज व्हाट इज गुड फॉर ऑल. देखो मेरे को लगता है कि अगर सारे लोगों को यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज है दैट इज गुड फॉर ऑल. लेकिन देन सम पीपल आर देयर हु से नहीं यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज नहीं होना चाहिए. इन द सेम पार्टी पीपल कैन हैव डिफरेंट व्यूज. प्लीज ट्राई टू अंडरस्टैंड वी आर टॉकिंग अबाउट द पीपल हु आर द मेंबर्स ऑफ द सेम पॉलिटिकल पार्टी बट कैन हैव डिफरेंट व्यूज. तो एंड देन दीज पॉलिटिकल पार्टीज दे ट्राई टू परसुएड द पीपल. परसुएड मीन्स लोगों को बताने की कोशिश करते हैं, अपने तरफ खींचने की कोशिश करते हैं, कन्विंस करने की कोशिश करते हैं. दे ट्राई टू कन्विंस द अदर पीपल सो दैट की पीपल अंडरस्टैंड देयर व्यूज एंड सपोर्ट देम अनकंडीशनली. अगर लोगों का सपोर्ट उनको मिल जाएगा तो उनके लिए काफी सारी चीजें आसान हो जाएंगी. तो हाउ डू दे विन द सपोर्ट? दे ट्राई टू गैदर सपोर्ट ऑफ द कॉमन पीपल, बिकॉज पॉलिटिकल पार्टीज को अगर पावर में आना है तो उनको पावर में कौन लेके आता है? इट इज द कॉमन पीपल हु ब्रिंग देम टू पावर. खुद थोड़ी इलेक्शंस होते हैं, वोटिंग होती है, देन दे कम टू पावर. तो दे गेट द पॉपुलर सपोर्ट थ्रू इलेक्शंस एंड फ्रॉम हियर दे गैदर द पावर. एंड पॉलिटिकल पार्टीज they are sometimes reflect fundamental political division in a society. Society mein division bhi ho sakta hai, alag views bhi ho sakte hain. And this kind of a thing which is there in the society, jab society mein aisi kuch cheez aa jati hai jahan pe difference hota hai, that is called as partitionship. Kya kehte hain? It is called as partitionship. Partitionship mein kya hai? A person
एक कोई भी इंसान, सपोज आई एम देयर, आई एम स्ट्रांगली कमिटेड टू अ पार्टी, कोई भी पार्टी हो सकती है, वेदर इट इज कांग्रेस और बीजेपी और एनी अदर पार्टी, आई एम स्ट्रांगली कमिटेड. तो पार्टीशनशिप में क्या होता है, आई मेक अ साइड एंड इनएबिलिटी टू टेक अ बैलेंस्ड व्यू ऑन एन इश्यू. ओके, वी हैव द ग्रुप विच इज देयर, आई एम सपोर्टिंग दैट ग्रुप. तो इनएबिलिटी टू टेक अ बैलेंस्ड व्यू ऑन एन इश्यू, बस वो पार्टी जो कर रही है वही करना है, सही गलत से मतलब नहीं होता है. ओके, तो वी विल बी डिस्कसिंग अबाउट पार्टीशनशिप इन द नेक्स्ट क्लास चिल्ड्रन. ओके.